हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। चलिए आज जानते हैं गर्मी के टाइम होने वाले सर्दी जुकाम से कैसे राहत पाएं और कुछ घरेलू उपाय से जिसको आप अपना कर सुस्त तंदुरुस्त रह सकते हैं। चलिए जानते हैं। गर्मी में भी लोगों को खूब सर्दी हो रही है। कुछ लोगों को लगता है कि सर्दी जुकाम सिर्फ ठंड के दिनों में होती है। ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। गर्मी या बारिश में लोग सबसे ज़्यादा सर्दी जुकाम और खांसी से परेशान होते हैं। ठंडा गर्म होने की वजह से इस मौसम में जुकाम होने में देर नहीं लगती। एकदम तेज धूप में ठंडा पानी पीने से तुरंत सर्दी हो जाती है। ऐसे में अगर आप दवाओं के सेवन से बचना चाहते हैं तो कुछ घरेलू उपाय करके सर्दी जुकाम में राहत पा सकते हैं। खांसी या जुकाम होने पर आप लौंग का सेवन करें। लौंग को पीसकर इसे शहद के साथ मिलाकर दिन में 2-3 बार खा लें। इससे आपको खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। अगर आप बहती नाक और खांसी से परेशान हैं तो आपको गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन करना चाहिए। दूध की जगह चाय पिएं। चाय में तुलसी और अदरक डालकर बनाएं। इससे खांसी जुकाम में तुरंत आराम मिलेगा। जुकाम एक ऐसी समस्या है जो हफ्तों में जाकर ठीक होती है। जुकाम में भूख नहीं लगती और शरीर में टूटन महसूस होती है। ऐसे में आप जुकाम खांसी से राहत पाने के लिए शहद और अदरक का रस हल्का गर्म करके पिएं। इससे तुरंत आराम मिलेगा। भाप लें। सर्दी खांसी में सबसे ज़्यादा राहत भाप लेने से मिलती है। इससे बंद नाक खुल जाती है और कफ ढीला हो जाता है। भाप लेने से सांस नली को सूजन भी कम होती है। आप सादा पानी की भाप ले या पानी में कुछ ड्रॉप टी ट्री ऑयल, लेमन ग्रास ऑयल और लौंग का तेल भी डाल सकते हैं। इससे गले की खराश में बहुत आराम मिलेगा। गरारे करें। अगर सर्दी के साथ गले में जकड़न, कफ और खांसी हो रही है तो नमक के पानी से गरारे जरूर करें। इससे गले में जमा कफ निकल जाएगा और गले की सूजन में आराम मिलेगा। सीने में होने वाली जकड़न से भी आराम मिलेगा। दोस्तों, कैसी लगी हमारी टिप्स? अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं। नमस्कार।